हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि लैपटॉप के हिंजेस यदि बॉटम बेस से जो है निकल जाए, टूट जाए, तो किस तरह से इसको दोबारा इसमें रिफिक्स करना है। तो दोस्तों मेरे पास यहाँ पे एक HP का लैपटॉप है और इसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से फेविक्विक की मदद से आपको ये हिंजेस जो है वापस बॉटम बेस पे फिक्स करने हैं। और साथ ही इसके अलावा दोस्तों आपके पास डेल का लैपटॉप हो, आपके पास लेनोवो लैपटॉप हो, सोनी वायो हो या तोशिबा हो, कोई सा भी आपके पास लैपटॉप हो और इस तरह से यदि उसके हिंजेस जो है बॉटम बेस से जो है अलग निकल जाते हैं तो किस तरह से आप इसे फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों आप पूरी वीडियो देखिए और आइए शुरू करते हैं।
ये बिल्कुल भी आपका फिक्स हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियोज़ और अपडेट आपको आगे भी मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।